गुड आफ्टरनून, नमस्कार सभी जो नमस्कार तुसा सभी दा हिमाचल महाभंडारा कोर्स में बड़े बड़े स्वागत। सो वी वेलकम यू अगेन टू द सेकंड लेक्चर ऑफ बेसिक्स इन इकोनॉमिक्स। बिफोर दैट टू थिंग्स, वन इज आई वुड लाइक टू थैंक यू ऑल फॉर योर वंडरफुल रिस्पांस एंड योर एप्रिसिएशन फॉर द फर्स्ट लेक्चर इटसेल्फ ऑन इकोनॉमी। एंड सेकेंड थिंग इज सम पीपल वर आस्किंग, सर आप फ्री कोर्सेज की तरह गायब तो नहीं हो जाओगे, यहाँ कार्निवल तो नहीं लगाया आपने कि 4 क्लासें दिखाओगे 10 क्लासें दिखाओगे फिर प्रॉमिस से पीछे मुड़ जाओगे। सर दिस विल नेवर हैपन, वट एवर वी हैव प्रोमिस्ड वी विल डिलीवर। ना ही हम बीच मझदार में एक स्टेज करा के आपसे पैसे मांगने वाले हैं। तीनों स्टेजेस कवर करेंगे जी, प्रीलिम्स, मेन्स एंड इंटरव्यू, और ना ही हम कार्निवल की तरह गायब होने वाले। दिस इज नो तमाशा, दिस इज सीरियस स्टफ एंड दिल से वेलफेयर एंड योर लव इज मोटिवेटिंग अस। सो प्लीज कीप कमेंटिंग एंड सब्सक्राइबिंग। आई हैव सीन दैट अबाउट 70% ऑफ द पीपल डू नॉट सब्सक्राइब, सो प्लीज सब्सक्राइब टू द चैनल, यू विल गेट ऑल द अपडेट्स, यू विल गेट ऑल द मटीरियल, राइट। सो लेट्स बिगिन विद बेसिक्स इन इकोनॉमिक्स। सो लास्ट टाइम we were dealing with a chronology story, let's revise it very very quickly. So Adam Smith saab maine bola tha us time ki inhone diya invisible hand, market forces, liberal economy, phir Keen saab ne bola fiscal expansionism, then nanny state hyper regulation ho gayi thi ji, then neoliberalism rolling back. This is what we did in the last lecture, right? So all of these approaches, if you understand, are trying to maximize the wealth, but the story of economics has now become more and more comprehensive, and now we know that we need to move from wealth to welfare. From wealth to welfare is the journey of economics that is now evolved. Why this has evolved? Because we got to know that only having wealth, as we say that some people are so poor that the only thing they have is money. So now we realized money is not the be all and end all. Now we know ki yaar environment ka maada ho raha hai, jyada paise ke chakkar mein we are exploiting resources leading to pollution, right? In the middle half of the last century we realized that the pace at which we are exploiting resources, they cannot be sustainable. Thode dinon mein dharti ka naash ho jayega. And other things such as GDP to country ka bahut high hai, but wahan pe auraton ki izzat nahi kari jati, wo hum GDP mein count hi nahi kar rahe, ya fir wahan pe inequality bahut zyada hai, wo hum GDP mein count hi nahi kar rahe. GDP mein to hum total count kar rahe hain ki desh ke paas kitne paise hain, right? So then we moved from wealth to welfare. This is evolution of economics and it has become a more comprehensive discipline. So we started measures like green economics. What is green economics? It is not economy written with a green pen, or sustainable development. This sustainable development is a very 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 important topic for HAS. Har saal ek sawal zarur aata hai, और 2020 में तो दो ही सवाल आए। सो ये कहना क्या चाहते हैं, दिस स्कूल ऑफ थॉट शोड अल्टरनेटिव पार्ट्स ऑफ ग्रोथ वेयर सस्टेनेबिलिटी ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ विदाउट डैमेजिंग द ग्रोथ रेट। व्हाट इज सस्टेनेबिलिटी, जो लॉन्ग टर्म कंसिस्टेंट रह सके। सिर्फ पैसा आप इतनी जल्दी ना कमा लें, चोरी ना करके जैसे बैंक रॉबरी कर ली, वैसे ही आप रॉबरी अर्थ के साथ ना करें कि अर्थ खत्म ही हो जाए। लेट्स मेक इट कंसिस्टेंट। This is a message for your own preparation as well. कि अभी start करी थी, जल्दी जल्दी में मैंने बहुत ज्यादा कर ली, एक दिन में 15 घंटे पढ़ने लग गया किसी की बातों में आके, और 3 दिन पढ़ा, चौथे दिन फिर बेड पे फ्लैट कि भैया हमसे ना होगा। So keep it consistent. So that consistency in economic growth and development, which is a more, see, listen to this very carefully. Growth and development are two different terms. Growth in economics means GDP, paise mein growth. Development would be more comprehensive, jisme
सोशल, इन्वायरमेंटल, ये सारी बातें आएंगी कि हमने सोसाइटी का भी ध्यान रखा, इकोनॉमिक्स का भी ध्यान रखा और इन्वायरमेंट का भी। सोसाइटी के लिए बेरेबल था, इकोनॉमी इन्वायरमेंट के लिए सारी चीजें मिलके सस्टेनेबल, इकोनॉमिक्स में इक्विटेबल एंड वायबल। सो ऑल दोज थिंग्स, हार्मनी, हार्मनी लेके आनी है, द हार्मोनियस इंटरेक्शन बिटवीन ह्यूमंस एंड नेचर दैट एम्स टू रिकनसाइल बोथ ह्यूमन एंड नेचर, इकोनॉमिक्स एंड इन्वायरमेंट, दैट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट। लुक एट दिस ब्यूटिफुल लाइन, अ ग्रीन इकोनॉमी प्रमोट्स अ ट्रिपल ट्रिपल बॉटम लाइन, सस्टेनिंग एंड एडवांसिंग इकोनॉमिक एंड इन्वायरमेंटल एंड सोशल वेलबींग। सो सोशल, इन्वायरमेंटल एंड इकोनॉमिक तीनों का ध्यान रखते हुए हम आगे बढ़े तो हम उसे बोलेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट या ग्रीन इकोनॉमिक्स, राइट। सो कमिंग अहेड, हाउ डू वी मेजर इकोनॉमिक्स, बेसिक्स ऑफ इकोनॉमिक्स में ये बहुत जरूरी है। तो इधर ही मैं आपको एक एग्जाम्पल दे दूंगा जो सारी कहानी में काम आए, जस्ट अ सिंप्लीफाइड मॉडल्ड अप्रोच। आप मान के चलें ये साल है जी, जस्ट अ मिनट, 2018 और 2019, एंड जस्ट एन एग्जाम्पल, हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल जो हमारी स्टोरी को सिंपल बनाता जाएगा। सो 2018 और 19 कंट्री मान रहे हम, एक्स वाई जेड या इंडिया मान लो, चलो कोई बात नहीं इंडिया मान लेते हैं। सो इंडिया कंट्री में हम सिर्फ मान के चलेंगे कि इंडिया कंट्री में सिर्फ कार्स बन रही हैं, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, सिर्फ कार्स बन रही हैं, आगे उनका प्राइस। सो लेट्स से 2018 में 10 कार्स बनी और 2019 में 8 कार्स बनी, राइट। सो हाउ विल यूज दिस एग्जांपल, लेट्स सी। सो नाउ फर्स्ट कंसेप्ट जो न्यूज में हमेशा आता रहता है, GDP, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। सो कमिंग टू दिस द सेम एग्जाम्पल, सर द सेम एग्जाम्पल विल हेल्प यू। सो हमने माना था 2018 में और 2019 में यहां पे 10 कार्स बनी थी जी इंडिया में, यहां पे 5 कार्स बनी थी, गुड्स प्लस सर्विस हमने माना है कि टोटल सिर्फ 10 कारें बनी है, जस्ट फॉर एग्जाम्पल। एंड प्राइस, लेट्स से 2018 में प्राइस था कार का 1,000 रुपए, मॉडल्ड अप्रोच है जी, समझ के लिए मत बोलना सर 1,000 की कहाँ गाड़ी आती है, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, राइट। एंड हम मान रहे हैं कि 2019 में प्राइस था गाड़ी का 2,000 रुपए, लेट्स से 3,000 रुपए। सो जीडीपी क्या करेगा, जीडीपी इज डिफाइंड एज टोटल मार्केट वैल्यू ऑफ ऑल फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड विद इन अ कंट्री इन अ गिवन पीरियड ऑफ टाइम। तो एक साल में 2018 में जीडीपी कितना हो गया, 10 कार्स थी, इनकी मार्केट वैल्यू पर कार 1,000 थी, तो जीडीपी कितना हो गया 10,000, राइट। और यहां पे 5 कार्स थी और इनकी मार्केट वैल्यू कितनी थी 3,000, तो जीडीपी कितना हो गया 15,000। सो व्हाट कैन वी से, जीडीपी इंक्रीज बाय 5,000। सो व्हाट डू वी मीन हियर, 5,000 ऑन द बेस ऑफ 10,000, so this calculation is showing a 50% increase in the GDP. so सारे goods and services, ये तो हमने example में car माना है, so जितने भी goods and services एक economy में बनेंगे, cars, service, all the services, everything, कपड़े जो भी इंडिया में बन रहा है, वो सारा कुल मिला के उनके प्राइस के साथ जब मल्टीप्लाई करा जाएगा, that is the GDP, right? I hope that is clear. now next term is very very important, nominal एंड रियल। ये जो हमने जीडीपी कैलकुलेट करा है सर, ये नॉमिनल है, बिकॉज हमने प्राइस उसी साल के कैलकुलेट करे हैं, 1,000 रुपए 2018 में था और 3,000 रुपए 2019 में था। पर अब इसमें दिक्कत क्या है जी, देखो अगर रियल कॉस्ट देखी जाए, रियल कॉस्ट देखी जाए, जस्ट अ सेकेंड आई अरेज दिस फालतू वाली इंक, राइट। सो अगर रियल रियल प्रोडक्शन देखी जाए, सो व्हाट इज हैपनिंग ओवर हियर इन रियल टर्म्स, व्हाट इज द रियलिटी, 2018 में हमारे पास कितनी कार्स बनी है, 2018 में हमारे पास 10 कार्स बनी है और 2019 में कितनी कार्स बनी है, 5। बट
प्राइस के बढ़ने की वजह से हमें दिख रहा है कि जीडीपी बढ़ा है, बट दैट इज नॉट द रियलिटी, गाड़ियां तो घटी हैं। तो हमें इसको कैसे निकाला जाए जी? हाउ डू वी कम टू द रियलिटी? नाउ वी टेक अ बेस ईयर, बेस ईयर कि हम बेस ईयर के प्राइस यूज करेंगे। लेट्स से फॉर एग्जांपल हमने 2008 का गाड़ी का प्राइस यूज करा, कार का। लेट्स से 2008 में गाड़ी का प्राइस था जी 500 रुपए, जस्ट एन एग्जांपल। 2012 मान लो, इसे थोड़ा पास में हो जाएगा अच्छा रहेगा, 2014 मान लेते हैं। सो लेट्स से 2014 में गाड़ी का प्राइस था 500 रुपए। अब हम दोनों ईयर्स की प्रोडक्शन को 500 से मल्टीप्लाई कर देंगे सर। सो अगर 10 गाड़ियां 500 रुपए के हिसाब से बनी तो जीडीपी आया 5000, और अगर 5 गाड़ियां 500 के हिसाब से बनी तो जीडीपी आया 2500। सो नाउ व्हाट इज इट शोइंग? दैट देयर इज नेगेटिव ग्रोथ इन जीडीपी, दैट इज रिफ्लेक्टिंग द रियल पिक्चर दैट एक्चुअली द नंबर ऑफ गुड्स आर रिड्यूसिंग। Only the price, the inflation or increase in price was actually inflating the GDP. So when we consider current prices, current year, then it is called nominal. But when we take out the effect of inflation, then it is called real. And real, please understand, the word real in economics would always mean inflation ka effect hata dena. Jab inflation ka effect hata doge to aapko real picture nazar aayegi. This is what is real. So real GDP would be, as you see over here, on the base prices, on the base year prices. I hope through the example you understand sir ki humne kya kara. 10 गाड़ियां बनाई 2018 में, बट 19 में 5 बनाई, बट प्राइस करके इन्फ्लेटेड लगा। सो नाउ व्हाट डिड वी डू? वी यूज्ड बेस ईयर प्राइस, बिकॉज ऑफ दैट व्हाट वी कुड फाइंड द रियल पिक्चर। सो दैट रियलिटी और रियल जीडीपी इज व्हेन वी रिमूव द इफेक्ट ऑफ इन्फ्लेशन, राइट? सो पूरे के पूरे इंडिया में जी, लेट्स से इंडिया बना लेते हैं छोटा सा एक। तो पूरे के पूरे इंडिया में, यहां से लेके कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, इवन अंडमान निकोबार एंड लक्षद्वीप इंक्लूडेड, ये सारी टेरिटरी में जितने गुड्स बने थे जी, गुड्स प्लस सर्विसेज जितनी बनी थी, उनकी टोटल मार्केट वैल्यू ऑफ ऑल फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड विद इन अ कंट्री इन अ गिवन पीरियड ऑफ टाइम, एक साल में कितने गुड्स बने और उनकी कितनी टोटल कीमत थी, दैट इज जीडीपी, राइट? सो नेक्स्ट, हाउ डू वी एस्टिमेट? व्हाई ओनली फाइनल? यू माइट हैव सीन दिस वर्ड इन द प्रीवियस स्लाइड एज वेल। व्हाई ओनली फाइनल मार्केटेबल गुड्स आर कंसिडर्ड? बिकॉज लेट्स अंडरस्टैंड दिस। फॉर एग्जाम्पल कि अब आपने इंटरमीडिएट गुड को कंसिडर कर लिया जी, इंटरमीडिएट गुड क्या था? इधर हम टायर मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल। सो लेट्स से हमने टायर को इंक्लूड कर लिया, 2000 रुपए का टायर था और हमने इसे जीडीपी में जोड़ लिया जी। बट यही टायर अब कार में लग गया और वो कार लेट्स से भी 5 लाख रुपए की बिकी। अब अगर वो 5 लाख की गाड़ी है तो उसमें ये 2000 का टायर भी तो लगा हुआ है। सो आपने ये 2000 का टायर दो बार काउंट कर लिया जी, टायर एक बना और आपने उसे दो बार उसकी वैल्यू लगा ली। So this leads to problem of double counting. So only that is why only final goods are counted. Only final marketable goods are counted, and the other goods which are intermediate or let's say are resale. Suppose अब आपने कार जोड़ी थी जी इस साल में, 5 लाख रुपए की नई कार थी हमारे एग्जाम्पल में, so 5 लाख की कार थी, आपने एक बार जोड़ ली जीडीपी में, देन दोबारा ये सेकेंड हैंड में सेल हुई जी, सेकेंड हैंड कार सेल हुई लेट्स से उसी साल 2.5 लाख रुपए की, सो बट आपने फिर से जोड़ ली, बट जो कार की वैल्यू थी वो तो इधर से ही ड्राइव थी ना, आपने दोबारा काउंट कर ली। सो देर इज नथिंग न्यू प्रोड्यूस्ड, इट इज द सेम कार हुज वैल्यू हैज बीन ऑलरेडी एडेड। सो इफ यू डू दिस अगेन यू विल गो फॉर डबल काउंटिंग एरर। बट एक चीज समझने वाली है सर,
लेट्स से कमीशन एजेंट ने ये गाड़ी बेची और उसने ये गाड़ी बिकवाने के लिए लेट्स से 5,000 कमीशन ले ली. सो दिस इज फॉर न्यू सर्विस. ये सर्विस पहले कभी नहीं काउंट हुई, तो ये 5,000 जो कमीशन एजेंट ने अपनी कमीशन ली है वो काउंट होगी जीडीपी में, बट सेकेंड हैंड कार की वैल्यू नहीं काउंट होगी, बिकॉज दैट वुड लीड टू व्हाट द प्रॉब्लम ऑफ डबल डबल काउंटिंग, दैट विल लीड टू मिस कैलकुलेशन इन जीडीपी, राइट सर. सो गोइंग फर्दर, ओनली न्यू प्रोड्यूस्ड गुड्स आर काउंटेड, ट्रांजेक्शन इन एग्जिस्टिंग गुड्स लाइक सेकेंड हैंड कार्स आर नॉट इंक्लूडेड, आई टोल्ड यू व्हाई. एंड इवन द केयर इकोनॉमी, केयर इकोनॉमी दैट इज कि अब अगर आपने गाड़ी धोने वाला रखा हुआ है, गाड़ी धोने वाला रखा हुआ है जी, वो आपसे 300 रुपए में ना लेता है या 500 रुपए में ना लेता है, सो ये वाले पैसे काउंट होंगे. बट अगर आप अपनी गाड़ी को खुद धोते हैं योर सेल्फ, सो उसके आप अपने आप को तो पैसे देंगे नहीं, तो ये 300 या 500 काउंट नहीं होंगे. इसीलिए अगर आप रेस्टोरेंट में जाके खाना खा रहे हैं वहां पे आप बिल दे रहे हैं, या हॉस्पिटल में जाके इलाज करा रहे हैं, केयर करवा रहे हैं, नर्सेस से बिल दे रहे हैं, वो काउंट होगा. बट जो मम्मियां आपकी केयर कर रही हैं घर पे टू देयर चिल्ड्रन एंड एज्ड, दैट इज कॉल्ड केयर इकोनॉमी, दैट इज आउटसाइड द जीडीपी, दैट इज आउटसाइड द परव्यू ऑफ जीडीपी. यू नो फिलोसॉफिकल लेवल पे बात करें तो ये वन ऑफ द बिगेस्ट प्रॉब्लम है आजकल वुमेन एम्पावरमेंट के आगे इम्पेडिमेंट या प्रॉब्लम मान लो, बिकॉज हम लोग जीडीपी को काउंट करते हैं, कंपैरिजन जीडीपी पे करते हैं, कंपैरिजन घरों का भी इकोनॉमिक्स पे करते हैं, बट विमेन जो बेचारी केयर इकोनॉमी का इतना बड़ा पार्ट है, हमने उन्हें बाहर रखा हुआ है, हमने सोचा हुआ है कि औरत तो कुछ नहीं करती घर पे, जबकि बिना औरत के रह के देखना, बिना माँ या बिना वाइफ के रह के देखना जिंदगी नहीं चलती, राइट. सो दिस इज फिलोसफिकल लेवल, ये एस ए क्लासेस में जाके कभी बात करेंगे. सो गोइंग फर्दर, मार्केट प्राइस एंड फैक्टर कॉस्ट. अब यहाँ पे बड़ा ही सिंपल सा है, बचपन से रट्टे मारते आ रहे इकोनॉमिक्स वाले, जो इकोनॉमिक्स का पोस्ट ग्रेजुएट भी है ना वो भी देखना यार, रट्टे मारे हमने हमेशा बट कभी कंसेप्ट नहीं समझा. सो अब हम कंसेप्ट समझेंगे सर. सो फैक्टर कॉस्ट इज अदर नेम फॉर फैक्ट्री कॉस्ट. सो ये मान लेते हैं जी हम एक चार दीवारी है जिसके बीच में फैक्ट्री है और ये राजी इसका गेट, एक्सक्यूज माई ड्राइंग फॉर दैट. सो फैक्ट्री चार दीवारी इसका गेट, इसमें हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं जी ब्रेड. लेट्स से हम ब्रेड बना रहे हैं. सो अब ब्रेड बनाने के लिए फैक्ट्री में क्या क्या कॉस्ट होती है, फैक्ट्री के अंदर अंदर लैंड का रेंट हो गया, लेबर, लैंड लेबर कैपिटल, प्लस रॉ मटेरियल, प्लस जो प्रॉफिट बंदे को मालिक को चाहिए. सो ये सारी कॉस्ट जो फैक्ट्री के बीच में रही, जो बीच में होंगी चार दीवारी के, दैट इज फैक्टर कॉस्ट. और जब आप गेट से बाहर आ गए, अब मार्केट में आपने ब्रेड बेचनी है, तो इस पे सरकार क्या लेगी, टैक्स. और कई बार अगर आपका गुड वेलफेयर के लिए होगा तो सरकार क्या देगी, आपको क्या वापस मिलेगा, सब्सिडी. सो व्हाटएवर फैक्टर्स इन्फ्लुएंस द प्राइस आउटसाइड द फैक्ट्री आर इंक्लूडेड इन मार्केट प्राइस. सीधी सी कॉमन सेंस की बात है, आपने फैक्ट्री में ब्रेड बनाई, लेट्स से फॉर एग्जांपल हमारी ब्रेड बन गई जी सर, सब कुछ कुल मिला के 8 रुपए की ब्रेड बनी और 2 रुपए भाई साहब ने इस पे प्रॉफिट चाहा था, सो 10 रुपए की ब्रेड होगी हमारी फैक्ट्री के अंदर अंदर कॉस्ट. अब मैं बाहर सोलन में बेचने गया जी से, सोलन में मार्केट करने गया तो सरकार ने कहा ला बेटा जीएसटी, सो लेट्स से 10 रुपए की ब्रेड पे 10% लेट्स से 20% जीएसटी लगा, सो 2 रुपए जीएसटी लग गया. पर सरकार ने कहा कि आप वेलफेयर के लिए बेच रहे हो, अच्छी बात है, ब्रेड की कमी थी और लोगों के पास, माइग्रेंट लेबर के पास खासकर पैंडेमिक में कम था खाना, तो हम हर ब्रेड पे आपको 1 रुपया सब्सिडी देंगे जी. सो जब आपने बेचना चाहा, 10 रुपए की आप बेचना चाहते थे, 2 रुपए उस पर टैक्स लग गया तो कॉस्ट होगी 12, जब उसकी सब्सिडी हटा दी जो आपको वापस मिली, तो 12 में से 1 रुपया तो सरकार ने दे दिया आपको, तो व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ ब्रेड, 11. सो दैट इज वाई दिस फॉर्मूला, दैट मार्केट प्राइस एंड फैक्टर कॉस्ट में क्या फर्क हुआ जी, फिर फैक्टर कॉस्ट प्लस टैक्सेस माइनस सब्सिडी इज इक्वल टू मार्केट कॉस्ट. क्यों ऐसा है जी, बिकॉज फैक्टर कॉस्ट और फैक्ट्री कॉस्ट इज दैट विच इज विद इन द फोर वॉल्स ऑफ द फैक्ट्री. आउटसाइड जाओगे तो आपको टैक्स तो आपके गुड पे लगेगा, सब्सिडी आपको वापस मिलेगी, इसलिए फैक्टर कॉस्ट में टैक्स आप ऐड कर दोगे
और सब्सिडी आप माइनस कर दोगे। वेरी वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड आई होप, राइट? एनी प्रॉब्लम्स, एनी डाउट्स, प्लीज कमेंट, राइट? सो नेक्स्ट, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कौन से होते हैं जी? थोड़ा कुछ सीखने को है इसमें भी। बेसिक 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 फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जिन पे प्रोडक्शन डिपेंड करती है, लेबर, लैंड, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप। सो लेबर तो जो बनाएंगे, लैंड जहां पे फैक्ट्री होगी, कैपिटल जो मशीन वगैरह खरीद के देगी, इन्वेस्टमेंट करेगी, और जो मालिक एंटरप्रेन्योर बिजनेसमैन, राइट? सो इनपुट्स ऑब्वियसली आर फिजिकल, मेंटल, लैंड, दिस इज नॉट सो रेलेवेंट, बट एग्जाम्पल्स भी आर नॉट सो रेलेवेंट, बट वट आर देयर रिवॉर्ड्स आर वेरी वेरी रेलेवेंट। लेबर को क्या मिलेगा सर? लेबर को मिलेगी वेजेस, लेबर वॉन्ट्स वेजेस। लैंड से क्या देना पड़ेगा? रेंट। एंड कैपिटल को क्या मिलता है जी? इंटरेस्ट। कैपिटल लगाइए तो ब्याज मिलेगा, और जो बिजनेसमैन है वो क्या चाहेगा? प्रॉफिट, राइट? सो लेबर विल गेट वेजेस, लैंड विल गेट रेंट, कैपिटल विल गेट इंटरेस्ट, एंड एंटरप्रेन्योरशिप विल गेट प्रॉफिट। ऑल दीज फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन विल एक्चुअली मेक अप योर फैक्ट्री कॉस्ट और फैक्टर कॉस्ट। तब उसे फैक्टर कॉस्ट बोला जाता है, बिकॉज फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन ये है सब, राइट? सो नेक्स्ट, देर आर टू टाइप्स ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, सीख लेना भाई, ये ज्यादातर जनता को पता भी नहीं होता। प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी फैक्टर्स आर लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योरशिप, जो हमने पीछे लिखे, लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योरशिप। वेर एज द मटीरियल एंड एनर्जी और द फ्यूल आर कंसिडर्ड सेकेंडरी फैक्टर्स। वाई वट इज द डिफरेंस? बिकॉज दे आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम द लैंड, लेबर, कैपिटल, and the primary factors facilitate the production, but they do not become part of the product. Labor काम तो कर रही है, हमने ब्रेड बनाई फैक्ट्री में, लेबर का कोई हाथ थोड़ी डाल देंगे उसमें, that cannot be done. But जो भी मैदा लगा, रॉ मटीरियल लगा या फ्यूल लग गया, वो तो कंज्यूम हो गया ना। So the product or the factor which is part of the product, part of the final product, is the secondary factor of production, जो facilitate कर रहा है उस production को, like land, labor, capital, that is primary factor of production. Very simple to understand, right? If any, again, any problems, please call. Next are transfer payments, sir. Transfer payment क्या है? ये ऐसी payment है जिसके पीछे कोई good या service नहीं है। तो फ्री में पेमेंट क्यों मिल रही है? फॉर एग्जाम्पल पेंशन। पेंशन क्यों दी जाती है? कभी ऑफिशियल कागज पढ़ना दादा या पापा का, इट इज फॉर मेरिटोरियस, मेरिटोरियस सर्विस। जब भी आप एचएएस लग जाएंगे, उसके बाद जब आप रिटायर होएंगे, तो मेरिटोरियस सर्विस की पेंशन मिलनी चाहिए। अब तो खुद भी सेव करना पड़ता है, सरकार ने चेंज कर दिए थोड़े रूल। सो कोई भी ऐसी पेमेंट जो वन वे पेमेंट है, उसके पीछे कोई गुड या सर्विस नहीं है, दैट इज ट्रांसफर पेमेंट, राइट? ट्रांसफर पेमेंट आर अ पार्ट ऑफ पर्सनल इनकम। रिमेंबर, जो आपको पेंशन मिल रही हो, पर्सनल इनकम तो है ही है, राइट? सो सब्सिडीज कैन दे बी ट्रांसफर पेमेंट्स? सब्सिडीज पेड टू एक्सपोर्टर्स, फार्मर्स, मैन्युफैक्चरर्स आर नॉट कंसिडर ट्रांसफर पेमेंट। व्हाई? बिकॉज दे आर लिंक्ड टू एन इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन। सब्सिडी दी तो उससे आपको ब्रेड बनाने में प्रमोशन मिली, आप और ज्यादा ब्रेड बनाएंगे। सो प्लीज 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 रिमेंबर दैट सब्सिडीज आर नॉट पार्ट ऑफ ट्रांसफर पेमेंट, राइट? एंड ये वाला सवाल जी आया था, डीबीटी ऑफ एलपीजी स्कीम, पहल स्कीम इज पार्ट ऑफ जीडीपी एंड दस इज नॉट अ ट्रांसफर पेमेंट। इतना सवाल आया था कि पहल स्कीम किससे डील करती है। सो पहल स्कीम एलपीजी स्कीम है, जो एलपीजी सिलेंडर्स दिए जाते हैं सरकार के द्वारा टोटली लगभग फ्री में या बहुत ही सब्सिडाइज प्राइस में, राइट? एंड ट्रांसफर पेमेंट्स आर एक्सक्लूडेड इन कंप्यूटिंग जीएनपी और जीडीपी। व्हाई सर? बिकॉज देर इज नो गुड एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड, हेंस व्हेन देर इज नो गुड सर्विस प्रोड्यूस्ड, वी विल नॉट एड द ट्रांसफर पेमेंट, right? Then ways of calculating GDP, these are not so very relevant, but we should have an idea. ये actually circular flow of income से deal करता है। What is circular flow of income? कि मान लेते हैं एक simple diagram, household sector, सरकार, जो हमने पिछले lecture में बात करी थी, सरकार and business, ये तीन sector का model में explain करने के लिए use कर रहा हूँ। So let's say भाई, household sector
कुछ खर्चा करता है, कुछ एक्सपेंस करता है, सो ये बिजनेस की इनकम होगी ना। लेट्स से मैं शर्ट खरीदने गया, मेरे लिए खर्चा हुआ, बट जो बिजनेसमैन था उसके लिए इनकम होगी। और जो बिजनेस करने वाले बंदे हैं उन्होंने शर्ट बनाने के लिए लेबर रखी है, वो लेबर को वेज दे रहे हैं, लेबर के लिए वेज इनकम हो गई, बिजनेस के लिए एक्सपेंडिचर हो गया। सो समझने वाली बात ये है सर कि किसी की इनकम, किसी की इनकम सर, जस्ट अ सेकंड, हाँ जी, किसी की इनकम दूसरे का एक्सपेंडिचर है, एंड ये सारा विशियस, विशियस नहीं वैसे, दिस इज सर्कुलर वे में कनेक्ट, राइट। सो एक्सपेंडिचर अप्रोच, इनकम अप्रोच, आउटपुट अप्रोच, चाहे आप एक्सपेंडिचर गिन लो, चाहे आप इनकम गिन लो, चाहे आप आउटपुट गिन लो, बिकॉज वो सेम रहना चाहिए। वाई? बिकॉज इट इज ऑल कनेक्टेड। अगर मैंने 10 रुपए खर्चा किया तो आपकी 10 रुपए इनकम होगी। टी शर्ट वाले एग्जाम्पल में मान लेते हैं, मैंने 300 रुपए की टी शर्ट, 3000 रुपए की टी शर्ट, डिपेंडिंग अपॉन माई इकोनॉमिक क्वालिटीज, सो 3000 रुपए की टी शर्ट खरीदी सर, सो मैंने 3000 रुपए खर्चा, मेरा एक्सपेंडिचर। आप बिजनेसमैन है सपोज, तो आपकी 3000 इनकम। सो अब इस पे चाहे जीडीपी एक्सपेंडिचर पे गिन लो, हमारा जीडीपी कितना हुआ 3000, चाहे मेरी आपकी इनकम पे गिन लो कितना हुआ 3000, मेरा खर्चा 3000, आपकी इनकम 3000। सो चाहे सारा एक्सपेंडिचर जोड़ लो, चाहे थोड़ा, चाहे सारी इनकम जोड़ लो, चाहे सारा आउटपुट जोड़ लो, आपका आउटपुट भी कितना हुआ बिजनेसमैन का 3000। सो एवरीथिंग शुड बी इक्वल। So we can count the GDP via 3 methods, expenditure, income and output, right? And these methods generally must yield the same results. You understand now why, right? In practical terms, there is slight difference, but that is beyond our scope of GS. So aisa mat sochna ki sir ko aata nahi, bataya nahi, aise hi bol diya. Sir ko aata hai. बट जीएस के पेपर से बाहर है वो, कि छोटी छोटी डिफरेंस क्या होती है, बाल की खाल उखाड़नी नहीं है, राइट। वी शुड अंडरस्टैंड द बेसिक्स। सो एक्सपेंडिचर, इनकम एंड आउटपुट अप्रोच विल हैव जनरली द सेम रिजल्ट्स। आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाई। सो नाउ कमिंग टू एनडीपी। एनडीपी ये भी यार सर बहुत रट्टा मारा, एनडीपी जीडीपी माइनस डेप्रिसिएशन। सो अब यार क्या क्यों करते हैं ऐसा, हमने रट्टा नहीं मारना, हम तो समझेंगे क्यों नेट में जीडीपी में से, नेट ग्रॉस में से नेट पे आने के लिए डेप्रिसिएशन क्यों नहीं करूं। मैं बताता हूं कि लेट्स से मैंने 10 लाख रुपए की गाड़ी है मेरे पास, 10 लाख रुपए की गाड़ी ली मैंने जी, बट अब जीडीपी काउंट होना है लेट्स से 12 महीने बाद। अब 12 महीने बाद मैं इसे 10 लाख की काउंट कर देता हूं, बट मैं मार्केट में बेचने जाता हूं कि लो जी मेरी जीडीपी में गाड़ी 10 लाख की काउंट हुई है, आप 10 लाख दो। सो एक साल पुरानी गाड़ी के क्या आप 10 लाख दोगे? एट मैक्स 9 लाख दे दो। क्यों? क्योंकि ये 1 लाख डेप्रिसिएशन होगी, दिस इज डेप्रिसिएशन। सो व्हाट इज द नेट वैल्यू? ग्रॉस वैल्यू आपने 10 की ली थी, बट जब हम इसे काउंट कर रहे हैं तो इसकी नेट वैल्यू क्या है वो कैसे बताएंगे हम? हम इसमें से डेप्रिसिएशन निकाल लेंगे सर, वी विल एलिमिनेट डेप्रिसिएशन एंड अराइव एट नेट। सो ग्रॉस माइनस डेप्रिसिएशन इज नेट। सो जीडीपी में जब हमने जी को एन बनाना है, ग्रॉस से नेट पे आना है, then we need to subtract depreciation. Why? Because this depreciation will tell me what is the net value. Jo nikal gaya wo gaya, right? So next, GNP. Ab humne G ka, just a second, haan ji. Ab humne kya kara hai sir? Ye jo G hai apna, isko G rehne diya, aur ye jo D tha GDP mein, उस डी को एन कर दिया। इसको समझने के लिए यार छोटा सा इंडिया का डायग्राम बना लेते हैं, अभी आगे आएगा यूएस से एग्जांपल भी आएगा, बट यहीं पे समझने की कोशिश करते हैं जो क्लैरिटी हो जाए, राइट। सो कमिंग टू दिस, जस्ट अ सेकेंड, थोड़ी सी ड्राइंग स्किल्स खराब है मेरी यार, ये ना एग्जाम में बनाना भी सीख लेना प्लीज, बहुत काम आएगा। 4 से 5 सेकंड में इंडिया का मैप बन जाना चाहिए, और ऐसा नहीं है कि आप बहुत ही कोई
वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि भाई साहब आप बहुत तगड़े पेंटर हैं या बहुत तगड़े आर्टिस्ट हैं। नहीं, छोटा सा इंडिया का डायग्राम, इंडिया का मैप जो आप लोग बना सको, इसे मैप भी नहीं बोलता मैं, डायग्राम बोलता हूँ, बिकॉज ये मेंस के आंसर में काम आता है, और ये वो आपको कभी नहीं बता सकता जिसने खुद ही मेंस नहीं लिखा, है ना। सो मेंस लिखोगे तब जाके समझ आए, उससे पहले पढ़ लो, राइट, समझ लो। सो अब इंडिया के एग्जाम्पल में GDP क्या है जी? लेट्स से इंडिया में 10 गाड़ियां बनी थी ना, तो हम मान लेते हैं 2 मारुति की बनी, 4 2 ही मर्सिडीज की बनी, एंड 2 BMW की बनी, एंड बाकी सारी 4 टाटा की बनी। सो इन सब की वैल्यू मिला करके हम मान रहे थे, लेट्स से भाई 5 लाख है, 50 लाख मान लेते, थोड़ा जायज लगेगा, 50 लाख भी कम है, बट चलो 50 लाख है। सो ये हो गया इंडिया का GDP, की सारे प्रोडक्ट्स और सर्विसेज हमने मिला के माननी, ये 10 चीजें बनी, और ये 10ों मिलके GDP कितना हुआ? 50 लाख। बट अब अगर हम कहें ये इंडिया के नेशनल्स ने बनाया तो गलत है, बिकॉज मर्सिडीज तो अपना प्रॉफिट बाहर ले जाएगी, जर्मनी, BMW भी ले जाएगी। सो ये दोनों की लेट्स से वैल्यू इस 50 लाख में से 25 लाख थी। सो ये इंडिया के नेशनल या इंडिया की नेशनलाइज्ड कंपनी ने तो नहीं बनाया ना, दीज आर फॉरेन कंपनीज। सो डोमेस्टिक वुड डील विद टेरिटरी, इसमें क्या क्या बना, वेयर एज नेशनल वुड ग्रॉस नेशनल वुड डील विद नेशनल्स, कि इसमें से जो इंडिया में इंडियंस ने बनाया वो था 4 टाटा की गाड़ियां और 2 मारुति की गाड़ियां, बिकॉज ये दोनों इंडियन कंपनीज हैं। सो लेट से बाकी 25 लाख जो इंडिया में था वो इंडियंस ने बनाया, इंडियन नेशनल्स या इंडियन नेशनल कंपनीज ने। सो हम इस 25 लाख को, जो मर्सिडीज और BMW का था, कहीं और के नेशनल ने बनाया था, हम इसमें से 50 में से सब्सट्रैक्ट कर लेंगे, एंड कॉमन सेंस विल टेल यू कि हर कंट्री के किसी भी घर का दरवाजा खोल के देखो, एक इंडियन तो होता ही है। सो नाउ हमारे नेशनल्स बाहर भी तो कमा रहे हैं, हमारी कंपनियां जैगुआर, JLR जो अब हमारी है, टाटा की है, वो बाहर भी तो गाड़ियां बेच रही है। सो नाउ वी नीड टू ऐड टू दिस 25 लाख वट एवर वी आर इंडियन नेशनल्स अर्नड फ्रॉम एब्रॉड। वाई? बिकॉज वी वॉन्ट टू कैलकुलेट द ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। नेशनल इज दैट विच इज अर्नड बाय नेशनल्स और सिटीजन ऑफ द कंट्री, राइट? सो नेशनल्स ऑफ द कंट्री, लेट्स से भी बाहर के सारे देशों में मिला के हिंदुस्तानियों ने 45 लाख रुपए के गुड्स एंड सर्विसेज बनाए। सो हम क्या करेंगे? हम 45 इस 25 में ऐड कर, या फिर इसे एक और तरीका हो सकता है कि लेट्स से इंडिया में बाहर ले लोगों ने 25 लाख बनाया था, सो और बाहर इंडियंस ने 45 लाख बनाया था, तो हम नेट यहीं पे निकाल लेंगे, 45 माइनस 25 दैट इज 20। सो इसको हम 20 ऐड कर देंगे, राइट? गॉट द आइडिया? सो नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड क्या हो गई इंडियंस की, हमारे एग्जाम्पल में क्या हुआ जी? दैट इज 45 लाख इंडियंस ने कमाए और 25 लाख इंडिया ने बाहर दिए दूसरे नेशनल्स को इंडिया से। सो द कंसेप्ट, मुद्दे की बात सर यहाँ पे है कि इंडिया की टेरिटरी में जितना डोमेस्टिक टेरिटरी, GDP इज अ टेरिटोरियल कंसेप्ट, वेयर एज GN हियर मीन्स नेशनल्स, सो इट इज नॉन टेरिटोरियल, वेयर एज इट डिपेंड्स अपॉन नेशनैलिटी कि इंडिया इंडिया में कितना बना वो GDP, इंडियंस ने कितना बनाया वो GN, राइट सर? सो इसीलिए हम कैलकुलेट करने के लिए नेट फॉरेन इनकम ऐड कर लेते हैं, और अगर माइनस में हो तो ऑब्वियसली मैथमेटिकली वो माइनस में चले, राइट? सो GNP, GDP क्या है जी? हाउ मच इज प्रोड्यूस्ड विद इन द बाउंड्रीज ऑफ द कंट्री, एंड GNP इज अ मेजर ऑफ द वैल्यू ऑफ आउटपुट प्रोड्यूस्ड बाय नेशनल्स, राइट? सो गोइंग अहेड, ये अगेन वही वाला एग्जाम्पल रिपीटेड है, ये US का एग्जाम्पल लिया जा रहा है कि US में GNP एंड GDP, GNP में सिर्फ US की कंपनीज, जो US खुद की कंपनीज है वो काउंट हो रही है, GDP में सारी, राइट? सो सेम एग्जाम्पल आई हैव एक्सप्लेन दैट अर्लियर, सो लेट्स गो अहेड। सो GDP एंड GNP में क्या फर्क हुआ? GDP जो टेरिटरी के बीच में बन रहा है, GNP
जो नेशनल्स बना रहे हैं सब। सो अगर ओपन इकोनॉमी होगी, इफ इट इज एन ओपन इकोनॉमी विद ग्रेट लेवल्स ऑफ एफडीआई एंड लेसर लेवल्स ऑफ आउटबाउंड एफडीआई, कि इंडिया में आया ज्यादा, जो इंडिया का एग्जांपल भी हो सकता है, और गया कम, सो हमारा जीडीपी बड़ा होगा कि जीएनपी? अगर आया ज्यादा और गया कम तो जीडीपी बड़ा होगा कि जीएनपी? सो इन्वेस्टमेंट ज्यादा इंडिया में आ रही है सर, सो इंडिया में प्रोडक्शन ज्यादा है, बाहर के लोग इंडिया में ज्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, सो जीडीपी बड़ा होगा सर, सो जीडीपी इज लाइकली टू बी लार्जर देन जीएनपी। अगर उल्टी बात होती, इफ इट इज एन ओपन इकोनॉमी बट मोर ऑफ इट्स नेशनल टेंड टू मूव इकोनॉमिक एक्टिविटी अब्रॉड, कि हमारे ज्यादा बंदे बाहर से कमाते हैं, तो हमारी ओपन इकोनॉमी, बट हमारे यहाँ पे कोई खास बंदा इन्वेस्ट नहीं करता, बल्कि हमारे ज्यादा बंदे बाहर इन्वेस्ट करते हैं, वहां से ज्यादा कमाते हैं, सो बाहर से ज्यादा आ रहा है तो जीएनपी बढ़ा। जस्ट रिमेंबर द डेफिनेशन, टेरिटरी में बनेगा तो जीडीपी, नेशनल्स बनाएगा तो जीएनपी। सो ओपन इकोनॉमी में अगर बाहर वाले लोग ज्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं इंडिया में, हमारे इंडियंस बाहर से कम कमा रहे हैं, सो वो क्या होगा, देन जीडीपी वुड बी लार्जर। वेयर एज अगर हमारे नेशनल्स ज्यादा बाहर से कमा रहे हैं, बल्कि इंडिया में इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, सो जीएनपी लार्जर, राइट? सो इफ इट इज अ क्लोज इकोनॉमी, ना कुछ बाहर जाता है, ना कोई बाहर से आता है, ना ही कंपनी अलाउड है, ना ही कोई कंट्री का बंदा आपके यहाँ पे इन्वेस्ट करता है, सो फिर क्या होगा, बाहर जो गया जीरो, बाहर से जो आया जीरो, सो जीरो प्लस जीरो दैट वुड मेक जीडीपी इक्वल टू जीएनपी, राइट? कुछ गया नहीं, कुछ आया नहीं, सो इंडियाज जीडीपी इज अ लिटिल मोर देन जीएनपी बिकॉज ऑफ द हाई अमाउंट ऑफ एफडीआई। जनरली इंडिया का जीडीपी हायर देन जीएनपी रहता है ज्यादातर, राइट? सो नाउ नेट नेशनल प्रोडक्ट सर, सो नेट नेशनल प्रोडक्ट क्या है? अब हमने बात कर ली ऑलरेडी कि जीडीपी से हमने जी को एन बनाना था, ग्रॉस को एन बनाना था, तो हमने क्या करा, माइनस डेप्रिसिएशन, और ये डी को एन बनाना था तो हमने क्या करा, एनएफवाई ऐड कर लिया, नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड। सो एनएनपी, एनएनपी को हमने कैलकुलेट कर लिया फ्रॉम जीडीपी, जी में से निकाला डेप्रिसिएशन, डी में से निकाला नेट, ऐड किया नेट फैक्टर इनकम, सो हम पहुंच गए जी एनएनपी। और एनएनपी को पहले हम फैक्टर कॉस्ट पे नेशनल इनकम मानते थे, अब जब से हम कंज्यूमर प्राइस पे आए, इन्फ्लेशन में करेंगे क्या होता है, तो हम एनएनपी एट एमपी, एनएनपी एट मार्केट प्राइस जिसमें टैक्सेस और सब्सिडी थे, उसको हम नेशनल इनकम मानते हैं, राइट? सो बेस ईयर का कंसेप्ट मैंने ऑलरेडी पहले एग्जांपल से समझा दिया था, बेस ईयर इज अ स्पेसिफिक ईयर फ्रॉम विच इकोनॉमिक ग्रोथ इज मेजर्ड, जिसके हम प्राइसेस यूज करते हैं, प्रिवेलिंग प्राइसेस की जगह ऑफ करंट ईयर आर टर्म्स एट करंट प्राइसेस, वेयर एज बेस ईयर आर टर्म्ड एज कांस्टेंट प्राइसेस। जो हमने एग्जांपल लिया था ना गाड़ी का, कि 2018 में गाड़ी 2000 की थी एंड 2019 में, सॉरी 1000 की मानी थी हमने, और 2019 में 3000 की थी, तो हमने प्राइस यूज करा 2012 का माना था हमने, सॉरी, तो 2014 का यूज करा 500 रुपए, सो दिस 500 रुपए इज कॉन्स्टेंट प्राइस, दिस 1000 रुपए एंड 3000 रुपए वॉज करंट प्राइस। सो वट डू वी डू वाया यूजिंग बेस ईयर, वी एलिमिनेट द इफेक्ट ऑफ इन्फ्लेशन और प्राइस राइज। वी हैव एक्सप्लेन दिस अर्लियर, नहीं समझ आया प्लीज कॉमेंट में पूछ लो। सो एक बेस ईयर चूज करने से पहले हमें क्या देखना चाहिए, इट हैज टू बी नॉर्मल ईयर। ऐसा ना हो कि भाई साहब उस साल में गाड़ियां 10 रुपए की हों क्योंकि बहुत ज्यादा पेंडेमिक आ गया था या कुछ ऐसा हो गया था, सो इट शुड नॉट बी एन एबनॉर्मल ईयर। सो 2020-21 may not ever become a base year. I hope if the new normal does not become pandemic normal, right? So normal year hona chahiye without large fluctuations like the pandemic, ki hum us pe vishwas kar sakein ki bahut hi reliable reality nikal rahe hain base year se. So reliable price data bhi hona chahiye, hame pata to hona chahiye us saal mein gaadiyan kitne ki thi, tabhi use use karenge, and it should be as recent as possible. Agar aap 1960 ko aaj base year le lenge, तो शायद अगर हमारे एग्जांपल में गाड़ी 2018 में 1000 रुपए की थी, तो 1960 में शायद ये 5 रुपए की होती, जस्ट एन एग्जांपल। सो अब क्या होगा, इंडिया का रियल जीडीपी बहुत ही कम आएगा, सो एज नियर एज पॉसिबल टू दिस। जनरली हम 4 साल का गैप रखते हैं, अगर चौथा साल नॉर्मल ईयर हो, तभी मैंने ऊपर 2014 लिखा था, राइट? सो बेस ईयर का कंसेप्ट आ गया हमें समझ। सो गोइंग अहेड,
अगर हमने सारी गुड्स एंड सर्विसेज के इन्फ्लेशन का इफेक्ट निकाला, जैसे हमने गाड़ी में माना था कि सिर्फ गाड़ियां बनी हैं, और 2018 और 19 में हमने 2012 का 2014 का प्राइस लगा लिया, सो सारे गुड्स एंड सर्विसेज जो इंडिया में एक्चुअली बन रहे हैं, कार्स, क्लोथ्स, बुक्स, एजुकेशन, एवरी गुड एंड सर्विस की वैल्यू निकाल के उसको बेस ईयर के प्राइस से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमने इन्फ्लेशन का जो गुब्बारा फूला हुआ था, ये रहा जी इन्फ्लेशन का गुब्बारा, और इसमें हमने जीडीपी डिफ्लेटर का पिन लगा दिया जी, जीडीपी डिफ्लेटर का पिन लगा दिया। सो इससे क्या हुआ, जो इसमें प्राइस की वजह से हवा भरी हुई थी वो निकल गई। तो सारे के सारे गुड्स एंड सर्विसेज को अगर आप बेस प्राइस से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो वो जीडीपी डिफ्लेटर निकल आता है। इसका ये फॉर्मूला भी है, बट जीएस के लिए जरूरी नहीं है, तो प्लीज यू मे ओमिट दैट, राइट। सो जीडीपी डिफ्लेटर क्या हो गया, इन्फ्लेशन वाले प्राइस वाले गुब्बारे में जो हमने जीडीपी इन्फ्लेशन से फुलाया हुआ था, प्राइस से फुलाया हुआ था, प्राइस को निकाल के सच्ची पिक्चर दिखाई कि असली में अंदर गाड़ियां कितनी थी जी, राइट। सो एट दिस पॉइंट आई वुड एंड टूडे, वाई, बिकॉज आई हैव नेक्स्ट स्लाइड्स, बट आई थिंक इकोनॉमी इज अ डिफिकल्ट सब्जेक्ट, बहुत ज्यादा बम्बार्ड नहीं करना चाहता मैं, बिकॉज शाम को भी तो साइंस की क्लास आनी है। सो बिफोर द नेक्स्ट लेक्चर आई वुड वॉन्ट पीपल टू कॉमेंट देयर डाउट्स, दैट वे आई वुड नो, एंड प्लीज प्लीज इफ यू आर वॉचिंग दिस वीडियो प्लीज सब्सक्राइब टू द चैनल, दैट गिव्स अस मोटिवेशन एंड गिव्स यू ईज ऑफ प्रेपरेशन एंड विल अलाउ अस टू इनफॉर्म यू बेटर, राइट। सो बिफोर लीविंग आई वुड से आई हैव ट्राइड माई बेस्ट टू सिंप्लीफाई इकोनॉमिक्स, इफ स्टिल देर इज एनी प्रॉब्लम प्लीज प्लीज कॉमेंट योर डाउट्स, I would be more than happy to answer. If not, अगर आपको अच्छा लगता है कोर्स जी तो प्लीज शेयर करें और सब्सक्राइब करें एंड लोगों के बहकावे में आना बंद करें, राइट। सो लेट्स वर्क हार्ड टूगेदर, लेट्स सक्सीड टूगेदर, बिकॉज हार्डवर्क इज द की टू सक्सेस, इज द रोड और पाथ टू सक्सेस, एवरीबडी नोज हार्डवर्क इज पाथ टू सक्सेस, बट सेकेंड थिंग विच ऑनलाइन क्लासेस डोंट डू, इफ हार्डवर्क इज पाथ टू सक्सेस, consistency is the vehicle in which you ride on that path. So, अगर hard work success का path है, तो आपको consistent effort चाहिए, consistent help चाहिए, जिसमें आप उस सड़क पर जाके प्रगति को असली में पा सकते हैं, right? So, thank you so much. Thank you for your immense love. Please keep liking and subscribe to the channel. Thank you so much.